ये मंदिर नहीं, राजपूतों की वो आग है जिसने कभी चित्तौड़ को झुकने नहीं दिया। चित्तौड़ जहाँ तलवार से पहले माँ तुलजा भवानी का नाम गूंजता था, ये वही शक्ति है जिसके आगे मौत भी एक कदम रुक जाती थी। युद्ध करने से पहले वीर राजपूत माँ भवानी के चरणों में शीश झुकाते और फिर मैदान में इतिहास बदल देते थे। जब दुश्मन लाखों में था तब अपने गिनती में थे, तभी चित्तौड़ झुका नहीं क्योंकि पीछे माँ भवानी खड़ी। राजपूत हार से नहीं डरते क्योंकि उनके साथ माँ तुलजा भवानी होती है। तो इसी के साथ मैं कर देता हूँ आज का व्लॉग समाप्त। मैं मिलता हूँ आपको कल नई सुबह के साथ नए व्लॉग में, तब तक के लिए राधे राधे।